Hello bachcho, good morning to all of you. In this video we are going to study discuss some problem based on the concept of magnetic effect of electric current, whatever we have done till now. Okay, jitna bhi hum logon ne sikha hai bachcho usi par based kuch problems kar lete hain, that will be more better, aur uske baad fir aage concept karenge. Theek hai, short answer type questions hain, aur bachcho ye sare questions bahut hi prominent questions hai aapke exam ke liye. स्टेट एनी टू प्रॉपर्टीज ऑफ मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स. मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स की दो प्रॉपर्टीज हमें यहाँ पर एक्सप्लेन करना है, तो स्टेट करना है टू प्रॉपर्टीज. व्हाट आर दोज टू प्रॉपर्टीज? दे नेवर क्रॉस वन अनदर. जैसे एक मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स यह है, दूसरा लाइन यह है बच्चों, यह पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है जहाँ पे एक दूसरे को यह क्रॉस कर रहा है. इस पॉइंट पर अगर हम बच्चों मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स के ऊपर टेंजेंट ड्रॉ करेंगे तो वील गेट टू टेंजेंट, एंड दिस टेंजेंट गिव्स द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड. तो एक ही पॉइंट पर क्या मैग्नेटिक फील्ड का दो डायरेक्शन हो सकता है? नो. क्यों? क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड बच्चों वेक्टर क्वांटिटी है, और वेक्टर का जो डायरेक्शन होगा दैट विल बी यूनिक. सो एट वन पॉइंट वी कैन नॉट हैव टू डिफरेंट वैल्यू और टू डिफरेंट डायरेक्शंस ऑफ मैग्नेटिक फील्ड. सो दिस पॉइंट इज नॉट सेटिस्फाइंग, एंड देयरफॉर व्हाट वी से, द टू मैग्नेटिक फील्ड लाइन शुड नेवर क्रॉस वन अनदर. सेकेंड प्रॉपर्टी बच्चों, दे फ्लो फ्रॉम साउथ पोल टू द नॉर्थ पोल इनसाइड और विद इन द मैग्नेट, एंड नॉर्थ पोल टू साउथ पोल आउटसाइड द मैग्नेट. मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स बच्चों यहाँ से नॉर्थ पोल से बाहर की तरफ जो है निकलता है, और इनसाइड द मैग्नेट इट इज फ्रॉम साउथ पोल टू नॉर्थ पोल. सो दैट इज द सेकेंड प्रॉपर्टी. नेक्स्ट क्वेश्चन, वॉट आर द टू वेज इन विच यू कैन ट्रेस द मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न ऑफ अ बार मैग्नेट? So two ways by which magnetic field pattern of a bar magnet can be traced are using iron filling and using compass. जैसे यहाँ पे नॉर्थ पोल है, यहाँ पर साउथ पोल है, यह बार मैग्नेट है बच्चों. सो इसके मैग्नेटिक फील्ड को हम लोग कैसे ट्रेस करेंगे? तो इसके सराउंडिंग में कंपास, ये यहाँ पर जो है आयरन फिलिंग्स को प्लेस करेंगे बच्चों, तो दे विल फॉर्म सच शेप. दे आर गेटिंग अट्रैक्टेड टूवर्ड्स दिस बार मैग्नेट, यार दे आर फॉर्मिंग सच शेप. So inside the magnet they are from south to north, outside it is from north to south. So this is how we can plot even the direction of magnetic field. So outside it is north to south. Dusra tarika hai bachcho, by using compass. Jaise ye bar magnet hai, south pole, north pole. Agar hame magnetic field ko trace karna hai, plot karna hai surrounding to this bar magnet, to yahan pe compass needle rakhenge bachcho. Ye iska front portion jo hai north pole ko represent kar raha hai. This one is south pole, so this direction is giving the direction of magnetic field. यहाँ पर फिर इस direction में, इस तरफ, इस direction में, और बाकी अलग अलग position पर बच्चों compass needle already जो है placed है, और directions को show कर रहा है, magnetic field के directions को show कर रहा है. If we will join all this line, we can आराम से get the direction of magnetic field or this magnetic lines of force surrounding to this bar magnet, and we can easily plot the magnetic field line surrounding to a bar magnet. So this is done by using this compass needle, and this is done by using iron filling. So there are two ways, one is using iron filling and one is compass, or using compass needle we can trace the magnetic field pattern of a bar magnet. So next to this, why does a compass needle gets deflected when brought near a bar magnet? Bachcho, this is a bar magnet, and when we bring a compass needle near to this bar magnet, this is getting deflected. So what may be the reason? So when we bring a bar magnet near to a compass needle, the deflection in the compass needle is due to the interaction between the two different magnetic field produced by the bar magnet and the compass needle, and deflection in the compass needle may be attraction or repulsion. बच्चों actual में क्या होता है कि ये जो bar magnet है और ये जो compass needle है बच्चों, यह दोनों ही, कंपास नीडल भी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है, चाहे कम स्ट्रेंथ का ही प्रोड्यूस करे. यहाँ पर बोल सकते हैं स्मॉल कैपेसिटी बार मैग्नेट, यह भी मैग्नेट ही है, स्मॉल कैपेसिटी मैग्नेट, स्मॉल कैपेसिटी मैग्नेट, यह भी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, यह भी करेगा, और दोनों के बीच जब बच्चों इंटरेक्शन होगा तो इंटरेक्शन या तो अट्रैक्शन हो सकता है या रिपल्सन होगा. तो इन दैट प्रोसेस दिस बार, दिस कंपास नीडल विल suffer the deflection. They will face the deflection due to the interaction between the magnetic field produced by this bar magnet at this compass needle. This compass needle is getting deflected.
सो अगर यहां पर कंपास नीडल को प्लेस कर रहे हैं सो दिस विल बी द डायरेक्शन, यहां पर साउथ टू नॉर्थ, यहां पर साउथ टू नॉर्थ, हियर ऑल्सो साउथ टू नॉर्थ, हियर ऑल्सो साउथ टू नॉर्थ, सो इन साइड साउथ टू नॉर्थ, सो दिस इज हाउ दे आर कंप्लीटिंग द लूप. इन दिस वे ऑल्सो दिस इज साउथ टू नॉर्थ, साउथ टू नॉर्थ, साउथ टू नॉर्थ, साउथ टू नॉर्थ, सो दिस इज हाउ दे आर कंप्लीटिंग द सेकेंड लूप. सो वॉट आई वॉन्ट टू टेल, वेन यू ब्रिंग द कंपास निडल नियर टू अ बार मैग्नेट, देर विल बी इंटरेक्शन इन बिटवीन द टू ड्यू टू what kind of interaction will be there? The interaction may be of attraction type or maybe repulsion type. Why they are interacting? Because both are magnet only. They are producing their magnetic fields and the interaction is going to be taken place among the magnetic field or between the magnetic field of these two, bar magnet and the compass needle, and therefore this compass needle is getting deflected. Okay. So next question, why do the manufacturer use a magnetic strip in the refrigerator? Why is this magnetic strip is used? बच्चों refrigerator में, refrigerator के door में आपने देखा होगा magnetic strip use होता है. क्यों use करते हैं इसको? The magnetic strip is used to line up the door of the refrigerator. With the help of this, the door remains closed. Magnetic strip जो होता है बच्चों, यह door के अंदर इस तरह से होता है ताकि जब आप डोर को क्लोज करें तो यह मैग्नेटिक अट्रैक्शन से यह डोर क्या रहे, क्लोज्ड रहे, बंद रहे. दिस इज वेरी सिंपल. ये हम लोग रेफ्रिजरेटर के डोर में यूज करते हैं बच्चों. सो आई होप दिस इज क्लियर टू यू. मूविंग फॉरवर्ड, आगे बढ़ते हैं यहाँ पर बच्चों. फिफ्थ क्वेश्चन फिलअप टाइप का है. मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स लीव द डैश पोल ऑफ अ बार मैग्नेट एंड एंटर एट इट्स डैश पोल. सो एक बार मैग्नेट है, दिस इज नॉर्थ पोल, दिस इज साउथ पोल. सो मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स कहाँ से लीव कर रहा है बच्चों? दे लीव द नॉर्थ पोल ऑफ अ बार मैग्नेट एंड दे एंटर्स वेयर? दे एंटर एट द साउथ पोल. नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ का सेकेंड पार्ट. द अर्थ मैग्नेटिक फील्ड इज रेदर लाइक दैट ऑफ अ डैश मैग्नेट विथ इट्स डैश पोल इन द नॉर्दर्न हेमिस्फीयर. बच्चों अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है वो किसके जैसा है? दैट इज सिमिलर टू अ बार मैग्नेट. यहाँ पर हमने डायग्राम भी बनाया. दिस इज बार मैग्नेट, दिस इज बार मैग्नेट और अर्थ मैग्नेट. ठीक है. सो अर्थ जो है मैग्नेट की तरह बिहेव करता है एंड दैट इज सिमिलर टू अ बार मैग्नेट. बार मैग्नेट विथ इट्स डैश पोल इन द नॉर्दर्न हेमिस्फीयर. बच्चों यह अर्थ का ज्योग्राफिक एक्सिस है बच्चों. ये ब्लू कलर वाला, दिस इज ज्योग्राफिक एक्सिस. यह ज्योग्राफिक नॉर्थ पोल है, दिस इज ज्योग्राफिक साउथ पोल. ठीक है. अब बच्चों जो ज्योग्राफिक नॉर्थ पोल है उस रीजन में अर्थ जो अर्थ का जो मैग्नेट है बच्चों उसका कौन सा पोल है? साउथ पोल है. और अर्थ का जो ज्योग्राफिक साउथ पोल वाला रीजन है बच्चों वहां पर अर्थ के मैग्नेट का नॉर्थ पोल है. सो व्हाट इज दिस? द अर्थ मैग्नेटिक फील्ड इज रेदर लाइक दैट ऑफ अ बार मैग्नेट विथ इट्स डैश पोल इन द नॉर्दर्न हेमिस्फीयर. तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में कौन सा पोल है बच्चों? सो इन द नॉर्दर्न हेमिस्फीयर वी हैव साउथ पोल. सो हियर वी हैव साउथ पोल, हियर वी हैव साउथ पोल. सर कैसे डिसाइड किया कि अर्थ के मैग्नेट का साउथ पोल यहां पर होगा और अर्थ के मैग्नेट का नॉर्थ पोल इस तरफ होगा? बच्चों इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक फ्रीली सस्पेंडेड यहां पर जो है फ्रीली सस्पेंडेड कंपास नीडल आप यूज कर सकते हैं या फ्रीली सस्पेंडेड बार मैग्नेट यूज कर सकते हैं. अगर यहां पर कंपास नीडल लाते हैं बच्चों तो कंपास निडल का यहां पर देखिए, अब कंपास निडल का नॉर्थ पोल यहां पर अट्रैक्टेड होता है. तो अगर कंपास निडल का नॉर्थ पोल यहां पर अट्रैक्टेड हो रहा है इट मींस यहां पर कौन सा पोल पहले से प्रेजेंट है? साउथ पोल प्रेजेंट है. सो दिस इज द साउथ पोल ऑफ अर्थ मैग्नेटिक फील्ड. इन द सेम वे बच्चों अगर आप कंपास निडल को यहां पर लेकर के आएंगे इस रीजन में तो यहां पर बच्चों कौन सा पोल अट्रैक्ट हो रहा है कंपास निडल का? साउथ पोल ऑफ द कंपास निडल इज गेटिंग अट्रैक्टेड एट दिस पॉइंट. सो इट मीन्स यहां पर अगर साउथ पोल अट्रैक्ट हो रहा है तो वी हैव ऑलरेडी नॉर्थ पोल. सो देयरफॉर वी डिसाइड इन दिस वे द डायरेक्शन ऑफ दिस पोलैरिटी, द डायरेक्शन ऑफ दिस पोल्स, कि कहां पर अर्थ के मैग्नेट का नॉर्थ पोल होगा और कहां पर साउथ पोल होगा. सो वी कैन से नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में बच्चों और नॉर्थ ज्योग्राफिक पोल के रीजन में अर्थ के मैग्नेट का साउथ पोल होगा और
साउथ जोग्राफिक पोल वाले रीजन में अर्थ मैग्नेट का नॉर्थ पोल प्रेजेंट होगा. सो अर्थ मैग्नेटिक फील्ड इज लाइक दैट ऑफ अ बार मैग्नेट एंड मैग्नेटिक फील्ड लीव्स एट नॉर्थ पोल. मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स लीव्स एट नॉर्थ पोल, नॉर्थ पोल पर लीव करेगा एंड एंटर्स एट द साउथ पोल. और ये कहां पर एंटर करेगा बच्चों, दे विल एंटर एट साउथ पोल. सो इनसाइड द मैग्नेट इट इज फ्रॉम, इनसाइड द मैग्नेट इट इज फ्रॉम साउथ टू नॉर्थ, आउटसाइड इट इज नॉर्थ टू साउथ. सो आई होप दिस इज क्लियर टू यू. सो मूविंग फॉरवर्ड, एक्सप्लेन व्हाई टू मैग्नेटिक फील्ड लाइंस डू नॉट इंटरसेक्ट ईच अदर. अभी हम लोगों ने बच्चों फर्स्ट स्लाइड में किया था कि दो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्यों इंटरसेक्ट नहीं कर सकते हैं. सो लेट अस रिपीट, दो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हमने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया है. ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है पी. सो इस पॉइंट पर अगर बच्चों हम टेंजेंट ड्रॉ करें मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पर, तो देयर विल बी टू टेंजेंट. सो टू डायरेक्शंस ऑफ मैग्नेटिक फील्ड विच इज प्रैक्टिकली नॉट पॉसिबल. सो द मैग्नेटिक फील्ड लाइंस डू नॉट इंटरसेक्ट और क्रॉस वन अनदर. दिस इज ड्यू टू द फैक्ट दैट द रिजल्टेंट फोर्स ऑन अ नॉर्थ पोल एट एनी पॉइंट कैन बी ओनली इन वन डायरेक्शन. एक ही डायरेक्शन में फोर्स हो सकता है, बट इफ टू मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स इंटरसेक्ट वन अनदर देन द रिजल्टेंट फोर्स ऑन अ नॉर्थ पोल प्लेस्ड एट पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. अगर नॉर्थ पोल यहां पर प्लेस करें बच्चों, तो द रिजल्टेंट फोर्स ऑन अ नॉर्थ पोल प्लेस्ड एट दैट पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन विल बी अलॉन्ग टू डायरेक्शंस. दो डायरेक्शंस में होगा, विच इज नॉट पॉसिबल, विच इज प्रैक्टिकली नॉट पॉसिबल, एंड देयरफॉर द टू मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स कैनॉट इंटरसेक्ट ईच अदर. सो दिस इज done. Moving forward, explain why a freely suspended magnet always points in north-south direction. क्यों freely suspended magnet जो है वो north-south direction में point करता है? बच्चों this is earth, this is earth's magnet. Earth का जो magnet होता है बच्चों उसका south pole northern hemisphere में होता है और north pole जो है वो southern hemisphere में होता है. हमने यहाँ पे plot कर दिया है. अब यहाँ पर हमने ये जो सपोर्ट है बच्चों इससे एक मैग्नेट को सस्पेंड किया है, तो यू कैन सी दिस इज पॉइंटिंग इन नॉर्थ साउथ डायरेक्शन. ऊपर नॉर्थ है, नीचे साउथ है. ऐसा क्यों? चलिए पढ़ते हैं. अ फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेट ऑलवेज पॉइंट्स इन नॉर्थ साउथ डायरेक्शन बिकॉज द साउथ पोल ऑफ अर्थ मैग्नेट इज इन द ज्योग्राफिक नॉर्थ. साउथ पोल जो है वो नॉर्थ रीजन में, ज्योग्राफिक नॉर्थ रीजन में है. जी स्टैंड्स फॉर ज्योग्राफिक नॉर्थ. और यह जो नॉर्थ पोल है बच्चों यह ज्योग्राफिक साउथ वाले रीजन में है. सो द साउथ पोल ऑफ अर्थ मैग्नेट इज इन द ज्योग्राफिक नॉर्थ. सो इट अट्रैक्ट्स द नॉर्थ पोल ऑफ द सस्पेंडेड मैग्नेट. यह जो साउथ है बच्चों यह इसके फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेट को किसको अट्रैक्ट करेगा? नॉर्थ को अट्रैक्ट करेगा. सिमिलरली द नॉर्थ पोल ऑफ अर्थ मैग्नेट, अर्थ मैग्नेट का जो नॉर्थ पोल है विच इज मैग्नेट इज इन द ज्योग्राफिक साउथ रीजन, ज्योग्राफिक साउथ रीजन में है. सो इट अट्रैक्ट्स द साउथ पोल ऑफ द सस्पेंडेड मैग्नेट. सो यह नॉर्थ जो है यह सस्पेंडेड मैग्नेट के साउथ पोल को अट्रैक्ट करेगा. राइट. सो देयरफॉर द फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेट ऑन अर्थ ऑलवेज पॉइंट्स इन नॉर्थ साउथ डायरेक्शन एंड देयरफॉर अ फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेट ऑलवेज पॉइंट्स इन नॉर्थ साउथ डायरेक्शन. यहां पर भी आप देख सकते हैं बच्चों यह साउथ है या नॉर्थ है या ईस्ट या वेस्ट, ये डायरेक्शंस को रिप्रेजेंट कर रहा है. सो फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेट यहाँ पे सिल्क थ्रेड से बार मैग्नेट को सस्पेंड किया है. दिस इज वुडन स्टैंड एंड अ फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेट रेस्ट नॉर्थ साउथ डायरेक्शन. किस डायरेक्शन में है? नॉर्थ साउथ. दिस नॉर्थ इज गेटिंग अट्रैक्टेड बाय द साउथ पोल ऑफ अर्थ मैग्नेट एंड दिस साउथ पोल ऑफ दिस बार मैग्नेट इज अट्रैक्टेड बाय द नॉर्थ पोल ऑफ द अर्थ मैग्नेट and therefore it is resting in the north-south direction. So, बच्चों इस वीडियो में आपने जो भी चीजों को पढ़ा है, I am giving you the explanation of the questions with the figure, picture, ताकि आप चीजों को अच्छे से analyze कर सके, बच्चों answer को समझ भी सके. अभी तक हमने जो भी magnetism में पढ़ा है, उतना आप पहले cover करिए. इससे आगे का content बच्चों मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा और आगे में वीडियोज में मैं आपको सिखाऊंगा. तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में. थैंक यू.